Hello everyone, welcome to our channel Sunshine Fortunes Education. This is Gunjan Malhotra. I'm an overseas education consultant, career counselor, and I also train students for different types of examinations. Aaj ka hamara jo video hai, ye IELTS examination ke speaking section par based hai. So, koi bhi student agar IELTS examination mein appear hone ke baare mein soch raha hai, either for the purpose of immigration or for the purpose of higher studies, तो उनको ये वीडियो बहुत ही ज्यादा हेल्प करेगा। जैसा कि मैंने आपको पहले के वीडियो में भी बताया, अगर आप इमिग्रेशन के बारे में सोच रहे हैं, then in that particular case you will have to appear for IELTS general examination. Whereas अगर आप आगे की पढ़ाई के बारे में सोच रहे हो, किसी पर्टिकुलर कंट्री में, जैसे कि कनाडा हो गया, ऑस्ट्रेलिया हो गया, UK हो गया, then you will have to appear for IELTS academic examination. Now, if I talk about speaking section, just एक particular section जिसमें students को बहुत ज़्यादा दिक्कत आती है, तो if we talk about this particular section, best part is कि आपका IELTS general and IELTS academic का speaking section common होता है, which means that the pattern of IELTS academic as well as IELTS general speaking section is same. Namely, there are three parts, part 1, part 2 and part 3 for IELTS speaking section. Agar hum log part 1 ke baare mein baat kare, to there are around 7 to 9 questions in part 1, jo ki ek particular central idea ke around revolve karta hai. Now, jo questions aapse puche jaate hain, ye 1 to 1 basis mein hote hain, interview kind of questions hote hain. Agar aapse ek question pucha gaya, to you will have to speak 35 to 45 seconds tak uska answer. And once you're done with that particular question, next question will be asked to you. Now I'll talk about part 2. Part 2 question is a cue card kind of question. Aapko ek cue card diya jata hai jis pe 3 se 5 questions mentioned hote hain, and you are allotted a time span of around 1 minute. Within this particular 1 minute, you have to think and you have to prepare for your answers. Once 1 minute pura ho jata hai, aapko cue card wapis dena padta hai. Interviewer jo aapse questions pooch rahe hain, unko aapko cue card wapis dena padta hai. And after that, the person who is interviewing you will ask you to speak. Once you start to speak, you have to cover all the given questions within 1 to 2 minutes of time span. Now coming to part 3. Part 3 ka jo central idea rehta hai, that is linked with part 2. तो पार्ट 2 के सेंट्रल आइडिया के बेसिस पे आपको 1 टू 1 क्वेश्चंस पूछे जाते हैं. पार्ट 3 में आप 5 टू 8 क्वेश्चंस एक्सपेक्ट कर सकते हैं. क्वेश्चंस व्हिच आर जनरली बीइंग आस्क्ड आर वेरी सिंपल. टॉपिक्स बहुत ज्यादा ही जनरल रहते हैं, तो आपको कोई पर्टिकुलर टॉपिक पे कुछ कंटेंट याद करके जाने की जरूरत नहीं है. यू शुड बी एबल टू स्पीक ऑन एनी गिवन टॉपिक. जनरली जो टॉपिक्स आते हैं वो इस तरह के होते हैं, लेटेस्ट टेक्नोलॉजी, फिर इंटरनेट पे हो गया, बुक्स के ऊपर क्वेश्चन आ गया, योर फेवरेट हॉबी, या फिर योर लास्ट पिकनिक और किसी टूरिस्ट स्पॉट में आप गए हो, तो इस तरह के जनरल क्वेश्चंस आते हैं जिसके बेसिस पे आपका कम्युनिकेशन जज किया जा सके. अगर मैं एग्जाम की ड्यूरेशन की बात करूं, सीक्रेट इज कि एग्जाम की ड्यूरेशन आपके परफॉर्मेंस पे डिपेंड करेगी, आप किस तरह से क्वेश्चंस को आंसर कर रहे हो. बट टेंटेटिवली इफ आई हैव टू टेल यू, ड्यूरेशन ऑफ एग्जाम लास्ट्स फ्रॉम 15 टू 20 मिनट्स. नाउ आई वुड लाइक टू डिस्कस अबाउट द मेन पॉइंट्स ऑन बेसिस ऑफ व्हिच योर स्कोर इन IELTS स्पीकिंग इज बीइंग डिटरमिन्ड. फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट, ग्रामर. जब आप परफॉर्म कर रहे हो, जब आप क्वेश्चंस के आंसर दे रहे हो, तो आपकी स्पीच में, आपकी लैंग्वेज में जो ग्रामर आप यूज कर रहे हो वो कितनी अप्रोप्रिएट है. फर्स्ट थिंग इज दिस. सेकेंड थिंग इज फ्लुएंसी. वाइल यू आर स्पीकिंग, आप बीच में कितनी बार रुक रहे हो या कितनी बार फिलर वर्ड्स लाइक यू नो, आई थिंक, लाइक ये यूज कर रहे हो. थर्ड थिंग इज योर प्रोनंसिएशन. व्हेन यू आर स्पीकिंग देयर शुड बी अ प्रॉपर क्लैरिटी ऑफ स्पीच. आप जब भी बात करें, जब आप क्वेश्चन का आंसर दें IELTS की स्पीकिंग टेस्ट में, तो आपकी आवाज और आपके बोलने का तरीका ऐसा होना चाहिए कि जो आपकी बात सुन रहा है उसको क्लियरली समझ में आए कि आप क्या कहना चाह रहे हो. अलॉन्ग विद दिस, यू हैव टू मेक श्योर कि आपकी वॉल्यूम हाई एनफ है, बिकॉज वाइल योर IELTS एग्जामिनेशन स्पीकिंग टेस्ट इज बींग कंडक्टेड, आपकी आवाज को रिकॉर्ड किया जाता है ताकि उसको बाद में प्ले करके सुना जा सके एंड आपको इवैल्यूएशन के बाद स्कोर दिया जा सके. अलॉन्ग विद दिस, यू ऑल्सो हैव टू बी केयरफुल अबाउट द क्वांटिटी ऑफ योर
कंटेंट, विच मीन्स कि आपको जब क्वेश्चन पूछा जा रहा है तो आप कितनी देर के लिए आप कंटेंट डिलीवर कर पा रहे हो. अलॉन्ग विद दिस क्वालिटी ऑफ कंटेंट इज ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट. आपको अपने आइडियाज पे फोकस करना है और आपको मेक श्योर करना है कि वाइल यू आर आंसरिंग द क्वेश्चंस आपके पॉइंट्स क्वेश्चंस के आंसर को सही तरह से जस्टिफाई कर पा रहे हो. वन ऑफ द मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट इज कोहेरेंस. बाय कोहेरेंस व्हाट आई मीन इज आप जो आंसर्स दे रहे हो वो कितना ज्यादा क्वेश्चन से रिलेट करते हैं. फॉर एग्जाम्पल अगर एक क्वेश्चन आपको पूछा जा रहा है कि वॉट इज योर नेम और अगर आप इसका आंसर स्टार्ट ऐसे कर रहे हो कि आई बिलोंग टू दिस पर्टिकुलर सिटी एंड आप अपने फैमिली के बारे में बताना शुरू कर रहे हो बट जो मेन क्वेश्चन है उसको आप डायरेक्टली एड्रेस नहीं कर रहे हो बिगनिंग में, दैट मीन्स कोहेरेंस से आप डिविएट कर रहे हो. यूर आंसर्स आर नॉट वेरी कोहेरेंट. अगर ऐसा होता है तो पॉइंट्स नीचे जाने की संभावना है. संभावना क्या, पक्का ही जाएगा. सो यू हैव टू मेक श्योर कि पहले आप डायरेक्ट आंसर्स दो, उसके बाद यू कैन स्टार्ट मेकिंग रिलेटेड स्टोरीज टू द टॉपिक. अब मैं आपको कुछ ट्रिक्स के बारे में बताऊंगा, कुछ ऐसी प्रॉब्लम्स के बारे में बताऊंगा जो जनरली हर स्टूडेंट फेस करता है. फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट, बहुत से स्टूडेंट्स जो फर्स्ट टाइम अटेम्प्ट करते हैं आईएलटीएस का एग्जाम वो नर्वस हो जाते हैं. उनको पता नहीं लगता है कि इट्स अ वेरी डिफिकल्ट एग्जाम एंड दे स्टार्ट शिवरिंग. एग्जाम में जाने से पहले इतना ज़्यादा नर्वस हो जाते हैं कि उनकी आवाज़ ही नहीं निकलती. तो उनके लिए माई एडवाइज इज, माई सजेशन इज स्टार्ट प्रैक्टिसिंग ब्रीदिंग एक्सरसाइजेस. बिकॉज इफ यू प्रैक्टिस ब्रीदिंग एक्सरसाइजेस ऑन रेगुलर बेसिस आप नर्वस नहीं होगे. योर माइंड विल बिकम मोर काम और आप फियर के बदले क्वेश्चन पे, टॉपिक पे ज़्यादा फोकस कर पाओगे. सेकेंड प्रॉब्लम इज बहुत से स्टूडेंट्स ऐसे होते हैं जो बहुत ज़्यादा ही शॉर्ट आंसर्स दे देते हैं. फॉर एग्जाम्पल इफ अ क्वेश्चन इज बींग आस्क्ड टू यू कि डू यू लाइक रीडिंग बुक्स, तो उनका आंसर होता है येस या नो, उसके बाद वो कुछ कहते ही नहीं. तो दिस थिंग शुड बी अवॉइडेड. यू हैव टू स्पीक टिल द टाइम यू आर नॉट बींग आस्क्ड बाय योर इंटरव्यूअर टू स्टॉप. आपको तब तक बोलना है, बोलते रहना है जब तक आपको सामने वाला चुप ना करा दे. दिस विल गिव अ वेरी गुड इंप्रेशन एंड दे विल ऑल्सो गेट द अपॉर्चुनिटी टू जज योर स्पीकिंग स्किल्स. थर्ड थिंग विच यू हैव टू पे अटेंशन टू इज आपको जब क्वेश्चन पूछा जाए, खास करके पार्ट वन में एंड पार्ट थ्री में, क्योंकि आपको एक क्वेश्चन पे एक मिनट का टाइम मिलता है. आई गेट बैक टू द पॉइंट विच आई वॉज डिस्कसिंग. जब आपको क्वेश्चन पूछा जाए यू हैव टू ट्राई कि फर्स्ट टू लाइन्स में आप डायरेक्ट क्वेश्चन का आंसर दे दें. रीजन इज अगर आप डायरेक्ट आंसर दे देते हो तो सामने वाले का जो क्वेश्चन है वो सेटिस्फाई हो जाता है. ऑटोमेटिकली ही और शी विल नॉट मेक यू स्पीक फॉर लॉन्गर पीरियड ऑफ टाइम. हाँ, डायरेक्ट आंसर देने के बाद यू कैन मेक द रिलेटेड स्टोरीज. आप और कंटेंट जनरेट कर सकते हो, आप बोलते रह सकते हो, बट उनको क्योंकि अपने क्वेश्चन का आंसर मिल चुका होता है तो वो आपको चुप करवा देते हैं. इन केस ऑफ पार्ट टू, जिस केस में आपको 1 to 2 minutes में सारे आंसर्स को टैकल करना है, क्यू कार्ड वाला क्वेश्चन, यहाँ पे आपको ये चीज ध्यान देनी है कि आपको अपने टाइम को वाइजली मैनेज करना है. फॉर डूइंग दैट माई सजेशन टू यू इज विद इन फर्स्ट 45 to 50 seconds सारे क्वेश्चन का आंसर आप क्लियरली दे दीजिए एंड उसके बाद मेक सम कंटेंट विच इज रिलेटेड टू इट. रीजन बींग होगा ये कि आपका कोई पर्टिकुलर क्वेश्चन मिस हो जाएगा, बोलते रहोगे आप खुद भूल जाओगे कि आप क्या बोल रहे थे. अलॉन्ग विद दिस इन पार्ट टू यू हैव टू मेक श्योर यू हैव टेकन डाउन आइदर द क्वेश्चंस प्रॉपरली और आपने हर क्वेश्चन से लिंक्ड एक प्रॉपर बुलेट पॉइंट नोट डाउन कर लिया है सो दैट यू डू नॉट मिस एनी ऑफ द क्वेश्चन. अलॉन्ग विद दिस मेक श्योर व्हाइल यू आर स्पीकिंग देयर इज नॉट मच ऑफ रिपीटिशंस ऑफ वर्ड्स एंड आप स्टैमर नहीं करो और साथ में फिलर वर्ड्स नहीं यूज करो. जहां पे आपको लगता है कि आप अटक रहे हो और फिलर वर्ड्स यूज करना है उसके बदले लेट देयर बी अ स्मॉल गैप बिकॉज दैट माइट साउंड और लुक लाइक अ पंक्चुएशन मार्क सो दैट विल गिव अ बेटर इंप्रेशन टू द इंटरव्यूअर. अलॉन्ग विद दिस यू हैव टू मेक श्योर कि आप कुछ ऐसे हाई फाई फ्लावरी वर्ड्स यूज नहीं कर रहे हो जिनका मीनिंग आपको खुद नहीं पता. रीजन बींग अगर आप ऐसे वर्ड यूज करते हो, अगर आप अपनी वोकैबुलरी ज्यादा फ्लॉन्ट करते हो, होगा ये यू विल एंड अप मेकिंग मिस्टेक्स, ग्रामेटिकल मिस्टेक्स हो जाएंगी और विल बी बिग ब्लंडर. तो अगर कोई वर्ड नहीं आता आप उसको यूज मत करिए. बहुत से स्टूडेंट्स को स्टार्टिंग प्रॉब्लम होती है. फॉर एग्जाम्पल उनको क्वेश्चन पूछा गया
तो वो स्टार्ट नहीं कर पाते. एक बार स्टार्ट हो जाते हैं तो फिर रुकने का कोई वो नहीं है, उनको इश्यू नहीं आता, बोलते जाते हैं, बट स्टार्टिंग में उनको प्रॉब्लम आती है. इन सच केस व्हाट दे कैन डू इज दे कैन स्टार्ट विद द क्वेश्चन इटसेल्फ, दे कैन पैराफ्रेज द क्वेश्चन एंड वहां से वो कंटिन्यू कर सकते हैं. वन मोर पॉइंट इज नॉट अ पॉइंट एक्चुअली बट दिस इज अ गुरु मंत्रा. दिस इज अ ट्रिक विच विल हेल्प यू अलॉट. चाहे आपकी फ्लुएंसी हो, चाहे प्रोनंसिएशन हो, चाहे कंटेंट जनरेशन की बात हो, चाहे ग्रामर हो, इफ़ यू फॉलो दिस पर्टिकुलर ट्रिक आपकी सारी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी. ट्रिक इज व्हाइल यू आर स्पीकिंग मेक श्योर योर वॉल्यूम इज हाई एंड योर पेस इज मीडियम. रीजन बीइंग व्हेन यू कीप योर वॉल्यूम हाई आपकी बातें आराम से सामने वाला समझ पाएगा, एंड व्हेन यू कीप योर पेस मीडियम, बहुत ज़्यादा स्लो भी नहीं बहुत ज़्यादा फास्ट भी नहीं, यू विल गेट एम्पल अमाउंट ऑफ टाइम टू थिंक अबाउट द कंटेंट. सेकेंड थिंग विल बी प्रोनंसिएशन थोड़ा ईजी होगी. अगर उतनी अच्छी प्रोनंसिएशन नहीं भी आ रही है तो जो आपको सुन रहा है वो समझ पाएगा कि आप एग्जैक्टली बोल क्या रहे हैं. सो थर्ड थिंग इज अगर आप ये ट्रिक यूज कर रहे हो आपके ब्रेन को एम्पल अमाउंट ऑफ टाइम मिल रहा है सोचने के लिए कि आगे क्या कंटेंट जनरेट करें, क्या बोलें क्या ना बोलें. सो इफ यू फॉलो दिस ट्रिक नॉट ओनली फॉर आईएलट्स बट इन एवरीडे लाइफ इन कम्युनिकेशन, जहाँ पे भी आपको पब्लिक स्पीकिंग करनी है या कोई किसी से इंटरेक्ट करना है या इंटरव्यू में परफॉर्म करना है, तो दिस ट्रिक विल हेल्प यू अलॉट. आई होप यू लाइक आवर वीडियो एंड मैं उम्मीद करता हूँ कि हमारी जो वीडियोज हैं आपकी आईएलट्स की प्रिपरेशन में काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल रहेंगी. सो आई रिक्वेस्ट यू टू लाइक एंड शेयर आवर वीडियो, टू सब्सक्राइब टू आवर चैनल एंड टू हिट द बेल आइकन. मे गॉड ब्लेस यू एंड आई विश यू अ वेरी हैप्पी लर्निंग.